तो दोस्तों आज मेरे पास जो है इंजिको कंपनी की 250 एम्पीयर की जो वेल्डिंग मशीन है वो रिपेयर होने के लिए आई है। तो इसको बॉक्स को करते हैं ओपन और उसके बाद जो है देखते हैं इस वेल्डिंग मशीन में क्या समस्या आई है। ये भी वेल्डिंग मशीन जो है न्यू कंडीशन में ही है। तो बॉक्स ओपन करके उसके बाद देखते हैं इस वेल्डिंग में क्या दिक्कत हमें देखने को मिलती है। तो ये दोस्तों आप देख सकते हो बिल्कुल भी एकदम डेड कंडीशन में है ना। इसकी डिस्प्ले वगैरह जैसे हमने सप्लाई दे दी है यहाँ से, उसके बाद इसकी डिस्प्ले या जो इंडिकेटर आते हैं सप्लाई का वो या कुछ भी नहीं दिखा रही, एकदम डेड कंडीशन है। तो इसको जो है फटाफट खोल के ओपन करके इसकी जो है देखते हैं हमें इसमें क्या फॉल्ट जो है देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये अपनी इंजिको की प्लेट और इसका जो कुछ थोड़ा सा पार्ट्स था वो मेरे पास था नहीं, तो इसलिए मैंने ये पार्सल मंगवाया है इसका। और अभी इसको फिट करते हैं।